तो फ्रेंड्स, तो आज हम हाज़िर हैं आपके सामने लेकर के नई अपडेट है रेलवेज़ के अंदर जो एक अभी कुछ दिन पहले इशू हुआ था। हमारी मुंबई से लेकर के एक ट्रेन जा रही थी। कहाँ से कहाँ तक जा रही थी? ये ट्रेन थी जयपुर मुंबई सेंट्रल सुपरफास्ट एक्सप्रेस। और इस ट्रेन के अंदर एक जो हमारे रेलवे के कांस्टेबल हैं, जो कि चेतन सिंह हैं, आरपीएफ के कांस्टेबल हैं। इन्होंने अपने सीनियर को एएसआई टीकाराम मीना इनको शूट कर दिया था। और साथ ही साथ इन्होंने 3 पैसेंजर्स को भी गोली मारी थी, जिनका नाम है असगर अब्बास अली, ये हैं बिहार से। फिर अब्दुल कादर मोहम्मद हुसैन भापुरवाला, ये हैं पालगढ़ महाराष्ट्र से। फिर सैयद सैफुल्ला हैं नामपल्ली हैदराबाद से। ठीक है, अब इशू इनके बीच में क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, वो चीज़ अभी इन्वेस्टिगेशन उस पर हो रही है। बट एक चीज़ बड़ी इम्पॉर्टेंट यहाँ पे टर्न आया है इस केस के अंदर। वो क्या टर्न है, लेट मी टेल यू दिस। इसमें बीच में हुआ क्या था कि रेलवेज़ की तरफ से एक स्टेटमेंट आई थी। वो क्या स्टेटमेंट आई थी? स्टेटमेंट ये आई थी कि ये जो कांस्टेबल है जिसने शूट किया था, ये जो बंदा है, इसका एक पास्ट मेडिकल रिकॉर्ड था जो कि हिडन रखा गया इसकी फैमिली द्वारा, एंड इट वाज नॉट टोल्ड टू दी रेलवे अथॉरिटीज़। ठीक है, अभी रेलवे अथॉरिटीज़ ने ये वाला उस टाइम पे प्रेस रिलीज़ किया था, जो एक आप जानते होंगे सरकारी वेबसाइट होती है, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, PIB। ठीक है, उस PIB पे ये चीज़ मेंशन की थी। बट अभी एकदम से रेलवेज़ ने ये जो स्टेटमेंट है इसे वापस ले लिया है। अभी क्यों वापस ले लिया है, कैसे ले लिया है, इस चीज़ के लिए इन्होंने जस्ट एक जस्टिफिकेशन क्या दिया है, दैट बिकॉज इन्वेस्टिगेशन इज़ अंडर वे। इस वजह से इन्होंने ये स्टेटमेंट वापस ले लिया। स्टेटमेंट क्या था, दोबारा से बताता हूँ कि ये जो कांस्टेबल है, कांस्टेबल जिसका नाम चेतन सिंह था, आरपीएफ का कांस्टेबल, इसकी कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे जो कि इसकी फैमिली ने रेलवे अथॉरिटीज़ के साथ में, मतलब अपने सीनियर्स वगैरह जिनमें ये जिन्हें बताना चाहिए कंसर्न को, वो इन्होंने नहीं बताया, वो इन्होंने छुपाया। और जैसा कि आप जानते हैं कि फोर्सेस के अंदर हर 5 साल में इवन एक मेडिकल टेस्ट होता है, तो कैसे वो मेडिकल टेस्ट में ये चीज़ कैच नहीं कर पाए रेलवे अथॉरिटीज़, ये भी अपने आप में एक क्वेश्चनेबल चीज़ डेफिनेटली मैं मानता हूँ, है ना। तो ये चीज़ जब उसको हेल्थ इशू है तो क्यों रेलवे अथॉरिटीज़ के मेडिकल चेकअप पे वो सामने नहीं आया? और वो जब चीज़ छुपाई गई तो ऐसा क्या है जो छुपाया गया? मतलब डेफिनेटली ये जो देख करके लग रहा है प्राइमा फेशी कोई ना कोई मेंटल हेल्थ इशू है जो उस बंदे को रहा होगा और वो छुपाया गया। तो ऑब्वियसली इस ऐसे केसेस के अंदर द पर्सन इज़ नॉट फिट टू सर्व इन दी फोर्सेस, बिकॉज ऑब्वियसली यू आर डीलिंग विद आर्म्स। ठीक है, तो यू कैन नॉट एक्सपेक्ट कोई इंसान जो कि मेंटली अनस्टेबल है या फिर मेंटली ही इज़ नॉट वेल, आप उसे नहीं आर्म्स पकड़ा सकते एंड गिव हिम अ ड्यूटी। ठीक है, तो ये अभी केस सामने आया है कि पहले तो रेलवेज़ ने उस चीज़ को आगे रखा PIB के अंदर, अब एकदम से उसे विड्रॉ कर लिया। अब ये विड्रॉ क्यों किया, कैसे किया, आपको क्या लगता है बताइए कमेंट सेक्शन के अंदर नीचे। बाय बाय, मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ।